दोस्तों आपने पिछली वीडियो में देखा कैसे हम रात के 10:30 बजे ड्यूटी पर आ जाते हैं और हम अपनी मालगाड़ी को लेकर चल रहे होते हैं। कई स्टेशन पार करने के बाद एक स्टेशन पर हमको साइड में रोक दिया जाता है और हम कहते हैं नहीं हम नहीं रुक रहे, तो हमें लाल सिग्नल दिखा दिया जाता है। इसके बाद स्टेशन मास्टर द्वारा हमें बता दिया जाता है कि भाई साहब आपकी ट्रेन में जो माल लदा हुआ है वो यहीं पर खाली होगा। और सुबह के 3 बजे देखिए मजदूर भी अपने काम करने आ गए थे। रात के समय भी दुनिया जागती रहती है, चलती रहती है। इसके बाद हमें ग्रीन सिग्नल दिखा दिया जाता है और बोल दिया जाता है कि आपके इंजन को ट्रेन से काट दिया गया और आप अपने इंजन को लेकर यहाँ से चलते बनिए। हम अपने इंजन को लेकर आगे बढ़ते जाते हैं और ट्रेन को वहीं छोड़ देते हैं। अब खाली इंजन जो है वो तो भाई साहब रॉकेट की तरह उड़ता है, रॉकेट की तरह। हम उसको फुल स्पीड पर उड़ाते हुए पहुंच जाते हैं उस स्टेशन पर जहां पर उसको पहुंचाना था और पहुंचते पहुंचते देखिए सूर्योदय हो जाता है। दोस्तों रात की ड्यूटी बहुत कठिन पड़ती है, आंखों की हालत खराब हो जाती है। और हमने बता दिया भैया अब हमने पूरी रात की ड्यूटी करी, अब हमें तो घर जाना है। तो इसके बाद हमें पैसेंजर ट्रेन पकड़ा दी जाती है जिसमें ऊपर वाली सीट घेर लेते हैं जिससे कि हमारी 2-3 घंटे की नींद पूरी हो जाए। आंखों की क्या कंडीशन है आप बिल्कुल देख सकते हैं और इससे भी ज्यादा बुरी कंडीशन थी, वो तो अब मैं थोड़ी देर सो लिया हूँ। और इसके बाद हम आ जाते हैं अपने घर को। थैंक यू।